जब तक मेरे दोस्त सलामत हैं मेरी आंखों में कभी आंसू नहीं आएंगे। जब तक मेरे दोस्त सलामत हैं मेरी आंखों में कभी आंसू नहीं आएंगे। खून का रिश्ता नहीं है हमारा, पर वक्त आने पर दोस्ती के लिए खून भी दे जाएंगे। और अब तो मौत से भी डर लगता नहीं मुझे, अब तो मरने से भी डर लगता नहीं मुझे। अगर मेरी मौत भी आई तो मेरे दोस्त भी यमराज से भी लड़ जाएंगे। मेरी